आज की वीडियो में हम कवर करेंगे कि मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी के अंदर रत्ती जिन्ना किस तरह आई वो कौन से हालात और वाकयात है जिनसे इन दोनों को गुजरना पड़ा और वो कौन कौन सी शख्सियात थी जो इनके साथ उस ज़माने में खड़ी हुई थी और उन हालात को भी डिस्कस करेंगे जिन पे पर्दा डाला गया या उनको कंट्रोवर्शियल किया गया ताकि मोहम्मद अली जिना की जिंदगी के अंदर उब हमेशा रहे कोई भी ऐसा इंसान जो कि मुस्तबिल में कामयाब होना चाहता है और वो चाहता है कि अपनी ज़िंदगी को एक आसूदगी की तरफ लेकर जाए उसके लिए मोहम्मद अली जना रतल की जिंदगी आइडियल है और इस ज़िंदगी को समझने के लिए हमें उनकी ज़िंदगी के हर पहलू को देखना पड़ता है आज की वीडियो उनकी ज़िंदगी का वो पहलू खोलेगी जिसके अंदर मोहम्मद अली जना और रती जिना की मुलाकात हुई और वो मामला किस तरह डेवलप हुआ कि वो मोहम्मद अली जना की ज़िंदगी का दौर है जिसको हमेशा कंट्रोवर्शियल किया जाता है और बहसियत कौम हमने वो कंट्रोवर्सी एडॉप्ट भी की है हमें उनकी ज़िंदगी के उन तमाम पहलुओं को जो छोटे छोटे मुख्तलफ़ पैराए में फैले हुए हैं उनको देखना पड़ेगा ताकि हम क्लियर हो इसीलिए मैंने मोहम्मद अली जिना की जिंदगी को निजी तौर पर अलग किया है और सियासी तौर पर अलग है हम इस वक्त उनकी निजी जिंदगी की इस सीरीज को देख रहे हैं आज की इस वीडियो में मोहम्मद अली जिना के साथ उस दौर के अंदर कौन कौन लोग खड़े हुए क्या मामला थे किसकी क्या उम्र थी और क्या हालात और वाकयात थे जिसको आज कंट्रोवर्शियल करके बार बार बयान किया जाता है ताकि मोहम्मद अली जिन्ना की जिंदगी और उनके बहुत सारे पहलुओं को हल्के हल्के अवाम के दिमाग से एलिमिनेट किया जा सके और वो हम करने नहीं देंगे असलकम वरहि वबरकता मेरा नाम सलमान दुरानी है इन दो मज़बूत शख्सियात की उम्रों के कैलकुलेशन से आप शौक़ हो जाएंगे और ये वो शौक़ है जिसको अमूमन हमारे सोशल नॉर्म्स एक्सेप्ट नहीं करते हैं वो कैसे आइए गौर करते हैं मे 1900 के अंदर 24 साल मोहम्मद अली जना बॉम्बे प्रेसिडेंसी के आर्जी मजिस्ट्रेट मकर्र किए गए इस वक्त से ठीक 18 साल के बाद इन्हीं मोहम्मद अली जना का निकाह होना था लगती पटेट के साथ या रतन पटेट के साथ जिसे रत्ती बाई के नाम से तारीख जानती है इस वक्त में 1900 के वक्त जिस वक्त कायदेजम मोहम्मद अली जिना एज अ मजिस्ट्रेट हलफ ले रहे थे उस वक्त रत्ती जिना सिर्फ तीन महीने की थी यानी 20 फरवरी 1900 में उनकी पैदाइश हुई थी एक ऐसा सोशल धचका है जब हम कैलकुलेट करते हैं तो परेशान हो जाते हैं कि क्या है क्योंकि ये साउथ एशिया की रीत रिवायतों में से ये चीज़ें नाकबिल कबूल हैं ये रीत रिवायतें अपनी एक तरफ रखते हैं मगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात को यही मंजूर था और अठारह साल के बाद ये मामला अल्लाह की मर्ज़ी के तहत होना था और वो हुआ जिसको पूरी कॉम ने भी एक्सेप्ट किया ये मामला हमेशा की तरह कंट्रोवर्शियल बनाया गया और इसके हर पहलू को खोलना भी इंतिया ज़रूरी है क़ायद अजम मोहम्मद अली जिना होटल से अपने किराए के अपार्टमेंट में मुंतकिल तो हो चुके थे और अपनी फैमिली भी कराची से बुलवा ली थी साथ साथ 1906 छः में कायद अजम रमत की फाइनेंशली पोजीशन इतनी मजबूत हो चुकी थी कि उन्होंने एक बड़ा घर किराए पे लेना था और 1906 में ही साउथ कोर्ट मैंशन उन्होंने किराए पर लिया जो कि मुंबई के उस वक्त के बम्बई और आज के मुंबई के बहुत अमीर कबीर इलाके के अंदर था ये बहुत बड़ा घर 1912 में मोहम्मद अली जिना ने खरीद भी लिया था जो बाद में जिना हाउस कहलाया और आज तक वो जिना हाउस ही है मुंबई के मालाबार हिल्स का ये खूबसूरत तरीन इलाका है वो पोश इलाका था जहाँ पर पूरे हिंदुस्तान के अमीर तरीन लोगों की कोठियाँ थीं क्योंकि मुंबई हिंदुस्तान का एक मेट्रोपॉलिटन सिटी था तो पूरे हिंदुस्तान के अमीर तरीन लोग उन्होंने अपनी कोठियां बंगले मैंशन्स यहाँ खरीद कर डाले हुए थे यानी उनकी जायदादें यहाँ पर होती थी इसमें से मैं आपको दो नाम देता हूँ जिसमें से एक नवाब ऑफ हैदराबाद दकन और महाराजा ऑफ जयपुर उनकी भी कोठियाँ इन्हीं कैद आजम के या मोहम्मद अली जिना के इस घर के आस पास ही थी मोहम्मद अली जिना के इस घर के पास ही पड़सियों के वो अमीर तरीन अफराद भी रहते थे जो कि पूरे हिंदुस्तान के पड़ोसियों की रहनुमाई करते थे और उनको फाइनेंशियल सपोर्ट भी करते थे यही दोनों फैमिलीज़ यानी टाटा और पठेठ इंडिया के बिजनेस में यही दो फैमिलीज इस वक्त भी बहुत मशहूर हैं टाटा जिसके हवाले से टाटा कंपनी बहुत मशहूर है और दूसरी पठेठ फैमिली जो कि कपड़ों के मिल्स के हवाले से इंडिया में एक मुकाम रखती है जिस वक्त मोहम्मद अली जना इस इलाके में शिफ्ट हुए उस वक्त सर डिनशा पठेठ इस पठेठ फैमिली के हेड थे और उनका बड़ा नाम था उस पूरे रीजन के अंदर खास तौर पर सन्नतकारी के हवाले से. से सर डीशा पटेल कायद अजम मोहम्मद अली जिना के समाजी रबतों में रहने वाले एक अहम शख्सियत थी जो कि अब मोहम्मद अली जिना के पड़ोसी बन चुके थे ये बहुत करीब इनका घर नहीं था तकरीबन 1.25 किलोमीटर दूर इनका घर था जहाँ पे मोहम्मद अली जिना रहते थे मगर अब तकरीब पड़ोसी ही हो गए थे तो इनका मेल मिलाप ज़्यादा होने लगा और ये समाजी रहिस्था आहिस्ता आहिस्ता दोस्ती में तब्दील होता चला गया इन्हीं सरदिनशाह पटेट की एक इकलौती थी रतन बाई पटेट।, पटेट अपनी कम उम्र से ही नहायत खूबसूरत थी वक्त गुजरता रहा और मोहम्मद अली जना और सरदिनशाह पटेट आपस में घुलते मिलते चले गए गालिबंद सन 1911 या 1912 की बात है सरकान जी दवार का दास एक नया कैरेक्टर सर डिंशा पटेट की गुड लिस्ट में आए ये वो शख्स है जो सर डिंशा पटेट की ही तवस से मोहम्मद अली जिना के भी दोस्त बने कांजी दवार का दास भी अपने वक्त की बड़ी मशहूर शख्सियत थे जो कि इस सर डिंशा पटेट की फैमिली के साथ उनकी वफादारी और जज्बाती वाबस्तगी ने उस जमाने में इस खानदान के साथ गैर रस्मी अंदाज में जोड़ा हुआ था और ये वो वक्त था जिस वक्त रतन पटेट नौजवानी में यानी अपनी टीन एज के अंदर दाखिल हो चुकी थी सडिशा पटेट की इकलौती साहबादी रतन पटेट, जिन्हें प्यार से घर में रति बाई भी कहा जाता था इनकी पसंदीदा सवारी बगी थी जैसे आजकल के बच्चों के लिए पसंदीदा गाड़ियां होती हैं उसी तरह उस वक्त उस अमीर फैमिली की इस इकलौती अमीर बच्ची की पसंदीदा सवारी घोड़ा गाड़ी की बगी होती थी तो वो उसमें आना जाना करती थी और यही वक्त था जब इन्हीं ने यानी कांजी दवार का दास ने उनको इनके घर के बाहर पहली दफ़ा देखा और उनके मुंह से बेसाख्ता एक जुमला निकला बम्बई का फूल ये बम्बई का फूल इतना ज़्यादा हिट हुआ जो आज तक बम्बई का फूल के नाम से ही रती बटेट या रतन जना या रती जना उन्हें कहा जाता है और किताबों में लिखा जाता है रतन पटेट से ये आठ साल बड़े कांजी दवार का दास आने वाले वक्तों में मोहम्मद अली जिना और इनकी बहुत अच्छे दोस्त साबित हुए मोहम्मद अली जिना ने 1906 में अपनी सियासत का आगाज कांग्रेस के साथ तो कर ही दिया था 1913 तक आते आते मोहम्मद अली जिना सियासत में ऑलरेडी मंझ चुके थे क्योंकि उनकी बीचे बुनियादी तरबियत इंग्लैंड में हो चुकी थी मगर प्रैक्टिकल लाइफ 1906 से शुरू हुई थी इस सियासत के मैदान में 1913 तक कांजी दवार का दास से भी इनकी दोस्ती हो चुकी थी और रतन भाई भी इनसे बगाए बगाहे, बगाहे आमना सामना होता रहता था मगर उस वक्त तक कोई ऐसा मामला खड़ा नहीं हुआ था इस वक्त रतन भाई या रति भाई सिर्फ तेरह साल की थी रती भाई या रतन पटेट अपनी उम्र से बहुत ज्यादा मचीव थी तो सिर्फ तेरह ही साल की मगर उनकी एक हॉबी ये थी कि वो पॉलिटिकल लोगों के साथ बैठ के जो कि बहुत उनसे सीनियर होते थे बहुत बड़े होते थे उनके साथ बैठ के वो पॉलिटिक्स पे डिस्कस करती थीं। इट वॉज नॉट एन ईजी टास्क क्योंकि वह एक बहुत बड़े अमीर घर की बेटी थीं और उनके पास रिसोर्स भी मौजूद थे तो वो अंग्रेज पॉलिटिशंस के साथ भी और देसी पॉलिटिशियंस के साथ भी उनकी गुफ्तु होती थी वो दोनों तरफ के मामला को देखती थी जानती थी तेरह साल की एक नौजवान लड़की जो कि उस वक्त अपने ख्वाब बुन रही होती है वो पॉलिटिक्स के ऊपर डिस्कस करती थी उन लोगों से जो कि हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स के ऊपर अपना असर रसूख छोड़ रहे थे और एक तारीख बना रहे थे इससे आप उनकी मेचोरिटी का अंदाज़ा कर लीजिए ये नौजवान लड़की रतन पटेल जो कि बहुत ही बोल्ड थी किसी से भी मरूब नहीं होती अपनी कम उम्र से ही समझदारी का मुजाहरा करने वाली ये बोल लड़की रतन पटेट जो हर लिहाज से सोशल नॉर्म्स के हवाले से परफेक्ट थी उस जमाने में भी उस वक्त की कई मशहूर शख्सियत के साथ जिनकी गुफ्तु भी रही वो किसी से भी मरूब नहीं हुई सिवाय मोहम्मद अली जिन्ना के और यह सब अल्लाह का करना ऐसा था कि अल्लाह ताला ने एक बेस डेवलप करनी थी और आने वाले वक्तों में ये बेस मुरतब हुई ये वो दौर था जिसके शशमदीद गवाह यही कांजी दवार का दास थे जो कि खुद भी रती को बहुत पसंद करते थे उन्होंने इस मामले के ऊपर एक किताब लिखी थी रति जना दोरी ऑफ अ ग्रेट फ्रेंड दवार का दास ने इस किताब के अंदर वो तमाम मामला को डिस्कस किया है जो कि उस दौर में वह कु पजीर हुए थे और आने वाले मोहम्मद अली जना के अच्छे और बुरे वक्त में यही कांजी दवारका दास रति और मोहम्मद अली जिन्ना के साथ हमेशा खड़े रहे यहाँ तक कि कैद अज़म की मनकूह रती जना की वफ़ात के बाद भी मोहम्मद अली जना के साथ ये काफ़ी अरसे तक साथ खड़े रहे और उन्होंने अपनी दोस्ती का मुकम्मल तौर पर हक अदा किया हमारी साउथ एशियन सोसाइटी के अंदर कल्चर के अंदर हर साल ये अमीर कबीर फैमिली वर्ल्ड टूर लगाती हैं या किसी न किसी मुल्क के अंदर जाके अपनी छुट्टियाँ गुजार के आती हैं तो उस दौर में भी ये पटेट फैमिली हर साल गर्मियों की छुट्टियों में इंग्लैंड और फ्रांस जाते थे इतफाक से जिस शिप के जरिए ये लोग वहां से यानी बंबई से निकले तो उस शिप पे मोहम्मद अली जिना जवाहरलाल नेहरू के वालिद मोतीलाल नेहरू और दीवान चमन लाल भी ऑन बोर्ड थे ये वो पहला मौका था जिस मोहम्मद अली जिना और रतन पठेट के दरम्यान एक लंबे सफर के दरमियान पॉलिटिक्स पे तवील गुफगू हुई हजब आदत रतन पटेट ने मुख्तलिफ पॉलिटिकल शख्सियात के साथ पॉलिटिक्स पर गुफगू करनी शुरू की और उनकी सुई आके अटक गई मोहम्मद अली जना पर और मोहम्मद अली जना के साथ उनकी इस तवील रास्ते तक यानि बम्बई से इंग्लैंड पहुँचने तक इस शिप के ऊपर काफ़ी देर तक और काफ़ी लम्बी लंबी रोज़ाना की बुनियाद पर पॉलिटिक्स पर गुफगू होती थी और उन्नीस के इस बहरी जहाज के ट्रिप पर ये तेरह साल नौजवान लड़की अपने वालिद के दोस्त जो उनसे चौबीस साल बड़े थे मोहम्मद अली जना इनसे बेानतहा मुतासर हो चुकी थी